अक्सर देखा जाता है तूफानी रातों में घर की छतें उड़ जाती हैं। आइए दोस्तों, इस तूफानी रात में आपका स्वागत है। बिना समय गवाए आप छत पर नजर रखिए। छत कैसे उड़ी? आइए इस रहस्य को सुलझाते हैं। बर्नौली प्रिंसिपल के अनुसार जहां फ्लूइड तेज स्पीड से बहता है वहां दबाव कम होता है। छत पर तेज हवा बह रही है जिस कारण दबाव अर्थात प्रेशर कम पड़ता है। बर्नौली प्रिंसिपल के अनुसार जितनी तेज हवा दौड़ेगी उतना कम प्रेशर वहां पे होगा। आंधी और तूफान में हवा की स्पीड बहुत अधिक होती है जिस कारण छत के ऊपर हवा का दबाव बहुत कम हो जाता है, किंतु घर के भीतर की हवा अभी भी शांत है। वह सामान्य एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर है जो बाहर के दबाव से कई गुना ज्यादा है। हर फ्लूइड का यह नेचुरल टेंडेंसी होता है कि वह अधिक दबाव वाली जगह से कम दबाव वाली जगह पर बहे। इसी कारण घर के अंदर की हवा जो बहुत अधिक दबाव पैदा कर रही है वो छत को ऊपर की तरफ धकेलती है। यह अतिरिक्त दबाव छत को ऊपर उठाता है जिसे तेज आंधी उड़ा कर ले जाती है। तो दोस्तों, आज आपको ये रहस्य समझ में आया क्यों घरों की छतें तेज आंधी में उड़ जाती है। इस बात को एक्सप्लेन करने के पीछे बर्नौली प्रिंसिपल था। सो दोस्तों, ये थी बर्नौली प्रिंसिपल का एक एप्लीकेशन।